अस्सलाम वालेकुम जी, दिस इज़ सलमान फ़िरोज़। आज की इस वीडियो में जी हम आपको एडजस्टमेंट दिखाने वाले हैं बरकत शाह साहब की। ये हमारे पास जी पेशावर से तशरीफ़ लाए हैं और इन्हें कमर में दर्द है, हिप में दर्द है, जो कि चल के टांग में आती है। और इनके ऊपर हमने असेसमेंट और टेस्टिंग वगैरह की है, तो हमें पता ही चला कि इनको L4 L5 में डिस्क स्लिप है, जिसकी वजह से नर्व कंप्रेस हो रही है और नीचे दर्द आ रही है। इनकी एज है 75 साल। जी ना दादा, आओ दादा। वजूद सस, लंबा सांस बाहर, ठीक है। गर्दन नरम, सर नीचे, ऊपर देखेंगे, ऊपर। जी जनाब, बखैर दे, तगड़े। अच्छा मुझे बताएं, ये आपको दर्द कितनी देर से है? साल हो गया। साल हो गया। रात को व्यायाम वर्जिश करके कम हो गया था। कम हो गया था। कम हो गया था ठीक है। फिर अच्छा, अभी जो है, जो कल हमें दर्द थी, इस टाइम आज वो दर्द है? आज कम थी। आज पहले से कम है? कम। करवाते हुए किसी जगह आपको दर्द तो नहीं हुई है, जो फर्क ज्यादा वगैरह दर्द नहीं हुआ? होते, ज्यादा दर्द नहीं महसूस होता है। दर्द चलो आपको ना, ये जो नस दबी हुई है, इसे 100% ठीक होने में थोड़ा टाइम लगता है। अभी तो एडजस्ट किया, जिसमें गर्म है, बेहतर लगता है। हाँ जो वर्जिशें आपको सिखाई है ना, वो आपने लगातार जारी रखो। ठीक है ये इंशाल्लाह इंशाल्लाह। कुछ ही दिन में बेहतर। पेशावर से तो बार बार आया नहीं जा सकता, नहीं आए तो तो उसका हल ही ये है कि जो आपको वर्जिशें सिखाएंगे वो आपने दवाई समझ के करनी है। ठीक हो इंशाल्लाह। गया ना? ठीक है इंशाल्लाह, ठीक है शुक्रिया, जनाब। बहुत शुक्रिया।